तो गाइस अभी हम जा रहे थे विशालगढ़ में आंबागढ़ मिला। तो जाते जाते हम आंबागढ़ में आए थे, तो वाघधरण बोलते इसको। तो वाघधरण में यहाँ वातावरण पूरा शबनम आया हुआ है। तो शबनम भाई यहाँ घाट है, पॉइंट है, फोटो निकालने के लिए पॉइंट है। तो पॉइंट दिखाता हूँ आपको, कैसा इंटरेस्टिंग है भाई। नेचुरल है, पूरा नेचर से भरा हुआ है। तो एक बार हम जाके देखा था आपको, यहाँ आया था हमें। ये देखो भाई, क्या भाई पॉइंट है मालूम क्या? तो पूरा पॉइंट है इधर पर। तो नीचे जो है ना, और नीचे पूरा पानी ऊपर आ रहा है। तो यहाँ पर पूरा नेचर है ये। तो भाई देखो यार, ऊपर है पॉइंट, यहाँ पर ऊपर है पॉइंट है। आप यहाँ पर आ गए तो ऊपर से फोटो निकालना। तो नीचे भाई यार पूरा नेचुरल है। तो अभी मई का महीना चालू है। तो अभी पूरा मई का महीना चालू है, सॉरी जून का महीना चालू है। अभी आज 21 तारीख है, 21 जून है आज, 25। तो यहाँ पर वातावरण भाई क्या ही बताओ यार। अरे पूरा देखो यार, पूरा नेचर इधर पर। तो इसके और भी आगे हम जा रहे हैं, विशालगढ़ में जा रहे हैं। तो विशालगढ़ में क्या होगा क्या नहीं, तो हम देखेंगे जरूर, बने रहा वीडियो में। तो व्हाट्सएप गाइस, कैसे सभी लोग? तभी हम आज आए विशालगढ़ में। तो विशालगढ़ पे जो किला है शिवाजी महाराज का, तो वो किले पर हम देखने के लिए आए हैं। तो अभी वहीं पर हूँ मैं। जो वहाँ आने के लिए पहले नीचे गाड़ी पार्क करने लगती है, ऊपर आने के बाद वहाँ पुलिस वाले के पास से टोकन लेने लगता है। आधार कार्ड नंबर दिखा कर टोकन लेना है। तो टोकन लेने के बाद हमें ऊपर जाने के लिए देते हैं। तो इस तरह का रास्ता है ये पूरा। अभी हम जा रहे हैं ऊपर। तो यहाँ का व्यू नजारा बहुत खतरनाक वातावरण जो है ना, हर किसी पूरा इधर पूरा व्यू देख लो आप कैसे है। ये देख सकते हो भाई, क्या नजारा है इधर का। पूरा शबनम आ चुका है। तो ऊपर उधर जाने के लिए ऊपर रास्ता है। तो इधर जा रहे हैं। इधर भी रास्ता, इधर से भी रास्ता है नीचे से। तो यहाँ पर देख सकते हो आप भाई, नदी तो भाई आपको मैं नीचे का व्यू दिखाऊंगा। तो भाई नीचे नहीं, तो पूरा जाना आपको दिखाता हूँ, पूरा नीचे जाके कैसा है। नीचे जा रहे हैं, धीरे तो भाई यहाँ देखो यार, यहाँ पर छोटा ये देखो लो यार, पानी पूरा डोंगर का नीचे पानी आ रहा है। यहाँ पर जाने के लिए थोड़ा धीरे से जाना है, क्योंकि यहाँ पर पानी बहुत है, पाँव फिसल सकता है। तो भाई चलो देखते हैं आगे, चलो। आपको और एक बात बोलूंगा कि मेरे चैनल पर मैं तो भाई सब्सक्राइब करो, क्योंकि ये मेरा पहला व्लॉग है। इसलिए मैं पहले टाइम घूमने आपको व्लॉग दिखा रहा हूँ, मेरा पहला व्लॉग है। तो भाई सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करना। तो ठीक है, चलो देखते हैं। तो मेरा भाई आ गया ऊपर, मेरे पापा और भाई दोनों आ गए। इससे नीचे रिस्क है थोड़ा। ऊपर जा रहे हैं तो मैं भी जाता हूँ। तो वापिस ऊपर जा रहा हूँ मैं। तो मैं ऊपर जाके दिखाता हूँ, सीढ़ी चलने में दिक्कत हो रही है बहुत। तो ऊपर जाके दिखाता हूँ। इधर से एक रास्ता है ऊपर जाने के लिए, इधर से भी रास्ता है और इधर से भी रास्ता है, दो रास्ते हैं। मैं इधर से आके आपको एक दिखाता हूँ। तो भाई आपके पास इधर से जा रहा हूँ, क्योंकि इधर शबनम बहुत है, व्यू बहुत अच्छा था इधर पे। भाई यार तो देख सकते यार, क्या हवा छूटे मालूम के इधर पे। तो भाई ये शिवाजी महाराज का किला है पूरा।
किला इधर पर है, तो डोंगर डोंगर के ऊपर किला है ये। तो यहाँ पर भाई नीचे पूरा देखो यार, इधर भाई सामने पूरा शबनम है, तो पूरा बादल ही दिख रहा है, शबनम कम और बादल ज्यादा दिख रहा है। भाई यहाँ पर देख सकते हो यार, यहाँ पर एंगल नहीं है, तो हवा बहुत है, इधर जाना रिस्क है, तो जाना मत। उधर पे पूरा पानी ऊपर का है, पानी जो है ना पूरा नीचे आ रहा है, तो हम इधर से जाएंगे, उधर से होकर हम वापस से उधर रास्ता है, उधर से ऊपर जाएंगे हम। तो ठीक है, तो ऊपर जाने के बाद तो अभी मैं ऊपर जाके आपको ऊपर का व्यू बताऊंगा, दिखाऊंगा। तो ठीक है, तो अभी मुझे सीढ़ी चलने दिक्कत हो रही है, इसलिए मैं कैमरा भी बंद करता हूँ। ऊपर जाने के बाद आपको दिखाता हूँ मैं कैसा इंटरेस्ट है। तो अभी वो बहुत ऊपर है वो, तो अभी यहाँ सीढ़ियाँ भी बहुत छोटी छोटी बड़ी बड़ी अलग अलग है, तो आपको दिखाता हूँ ऊपर जाके। तो गाइस थोड़ा थोड़ा करते हम ऊपर तो आ गए हैं। ऊपर आने के बाद आपको कुछ इस तरह का व्यू आएगा, फाइनेंशियल। एक मिनट, इस तरह का इंटरफेस है आपका। तो अभी बहुत कुछ है ऊपर, वो देखो मेन गेट उधर पर है, तो अभी हाई इधर आएंगे, तो इधर जाने के बाद हम जाते हैं ऊपर थोड़ा थोड़ा थोड़ा। ऊपर आने के बाद ये जो छोटा वाला गेट है ना, इसके ऊपर को ऐसे कोई दिखता है, हवा बहुत डेंजर चलती है। और यहाँ हम जा रहे हैं ऊपर, तो जल्दी हम लोग आगे रास्ता है उधर पर, उधर रास्ता है आगे, हम उधर से जाएंगे ऊपर। तो भाई यहाँ से ऊपर आने के बाद है ना, तो इधर पर घर भी है, इधर पर दुकान से है, लेकिन यहाँ पर बंद है, लेकिन यहाँ पर घर भी है, बहुत कुछ है ऊपर। देखते हैं क्या क्या है आगे, मुझे भी नहीं पता एक्चुअल में, जाकर देखते हैं क्या क्या है। तो आने के बाद ये पूरे घर पर घर है, इधर पूरे इधर पर घर है, इधर वापस से सीढ़ियाँ है बड़ी, लेकिन यहाँ पर एंगल है पकड़ने के सपोर्ट के लिए, यहाँ पर पकड़ने के लिए एंगल है। तो इधर भी घर है, तो चलते हैं ऊपर। तो ऊपर जाते हैं हम। ऑफिस ऊपर आने के बाद ऑफिस से ऐसे दुकान से इधर पर, तो आगे घर भी बहुत है इधर पर। तो यहाँ पर बहुत कुछ ऐसा इंटरप्रेट है, अभी सब कुछ तो बंद ही है इधर पर, सिर्फ घर चालू है। तो वहां पर है ना एक पॉइंट है इधर पर, तो आने के बाद उधर पॉइंट है ना, तो आने के बाद आपको मैं दिखाऊंगा, क्योंकि अभी मुझे जल्दी है ऊपर जाने की, इसलिए जा रहा हूँ मैं ऊपर। ठीक है, तो देखते हैं आगे क्या क्या है, और भी कुछ बहुत कुछ इधर पर देखते हैं। अभी मैं ऊपर आया था, ऊपर यहाँ है ना एक कुआ है, ठीक है, जो कुआ है ना, तो उधर इन्होंने मुझे इधर वीडियो बनाने से इनकार किया, क्योंकि बोलते हैं ये बहुत गहरा कुआ है, इसलिए मुझे वीडियो बनाने नहीं दिया। तो खैर कोई ना, हम ऊपर जाके बना लेंगे वीडियो। तो यहाँ पर मुर्गियाँ बहुत है यार, देख सकते हो मुर्गियाँ, ये मुर्गी है। लगता है आगे बहुत क्या आगे भी है कुछ शायद, देखते चलते। इधर हवा बहुत छुट्टी, इधर पर हवा, इधर सारा दुकान सारे बंद है शायद,
यहाँ का इंटरफेस तो ऐसा ही है यहाँ पर। ये सारे रूम से इधर पर, लेकिन रूम बंद करके रखा है क्योंकि रुकना नॉट अलाउड है इधर पर। तो जो दरगाह है मलिक की, तो हम जाएंगे अभी वहाँ पर, तो दिखा दूँ आपको। यहाँ थोड़े बहुत दुकान चालू है इधर पर। चाय का दुकान, इंस्टाग्राम वाले वो नहीं है ना वो। अच्छा अच्छा, रॉयल नदाफ। तुम्हारा नाम लिखो। रॉयल नदाफ इंटरप्राइजेस से यूट्यूब पर है। ठीक है, ये पहला व्लॉग है मेरा। पहला है। हाँ, इसके पहले 2-3 डाला है मैंने। इसके पहले 2-3 डाला है। चलता है, मिलते हैं भाई। तो भाई ने यार मुझसे रुक के यूट्यूब चैनल का नाम लिख के ले लिया। अब यूट्यूब पर जाके सब्सक्राइब करेंगे वो जरूर शायद से। तो अभी हम चलते हैं हमारे आगे की ओर। ठीक है, तो यहाँ पर आने के बाद ऐसा इंटरफेस है इधर पे। किला विशालगढ़, रेहान मलिक की दरगाह है ना भाई? रेहान मलिक की दरगाह, मलिक हजरत सैयद मलिक रेहान मेरा साहिब की दरगाह। तो जैसे यहाँ पर आते हैं आपको पहले चप्पल निकालने के लिए कहते हो। चप्पल निकाल, बूट निकाल के हम जाते हैं अंदर। यहाँ पर बूट निकालते हैं, फिर बूट निकाल कर हाँ अभी जाते हैं अंदर। मैं बाहर आ गया दरगाह में से क्योंकि अंदर पर शूटिंग नॉट अलाउड थी, वहाँ पर शूटिंग करने दे नहीं मुझे, तो बाहर आया मैं अभी। तो बहुत लोग भीड़ पड़ी इधर पर। तो भाई अभी मैं यहाँ से जा रहा हूँ, आगे अभी बहुत कुछ स्टॉप है, तो मैं अभी जा रहा हूँ। अभी यहाँ से मैं रेहान मेरा की बाबा की दरगाह से भी जा रहा हूँ आगे, तो आगे भी देखते बहुत कुछ है आगे। चलो देखते जाकर बाहर। तो दरगाह के बाद अभी ऊपर है जाने के लिए, ऊपर लेकिन सिर्फ खाली मकान है, तो बाकी कुछ नहीं ऊपर। तो अभी हम जा रहे दूसरी तरफ। तो दरगाह में से हम आए अभी, तो चलते हैं उधर आगे बाजू, तो देखते हैं क्या क्या होता है। गाइस ये मेरे पीछे मंकी है, तो खाने लगा है देखो कैसे। तो अभी अभी विशाल के बाहर आया हूँ, डोंगर के बाहर है। तो डोंगर के बाहर आने के बाद हमारी गाड़ी जो पार्किंग थी तो उधर है, तो उसके टोकन जो थे ना वो पुलिस वाले के पास है, तो दिखा दे पुलिस वाले भी है।